पहाड़ों में मेरा बसेरा है, गले में ये मफलर तेरा है। आके तू इसको आधा उड़ जा। नदियाँ बारिश तुझसे होती थी, सूखे बादल तू ही भिगोती थी। तितली जिसने बाहें चूमी थी, वो मिट्टी की गुल्लक जो टूटी थी। कहती फिर से तू घर आजा, तू घर आजा मेरे यार, मेरे यार। टूटा है पुल वहाँ, तू मेरे पास आजा मेरे यार। धुंधला सा लगे जहां,